you're gonna have to do what's best for you, even when it feels like shit. You have to understand that what you tolerate and allow in your life is what you will get. When someone shows you who they are, when someone shows you that they don't care, when someone manipulates you, when someone is back and forth with you, hot and cold with you, whatever the circumstances may be, walk away. Do what you have to do. And it's not going to feel good. It's going to hurt because there's a bond there. There's some sort of bond there. I understand. But you have to. You have to. You can't continue to let people walk and stomp all over your heart and make you feel badly about yourself because they are unhealed. You can't do it. It's not fair to you. It's not even fair to them. Take a stand for yourself. Even when it hurts to let go, take a stand for yourself and walk away. खुद को आदत डालने खामोशी की, क्योंकि उससे आपके दिल में सुकून रहेगा। और पता है किस किस मुकाम पे खामोश रहना है? गुस्से में, उदासी में, ठुकराए जाने पर। इतना अरसा देख लिया ना शोर करके, बातें करके, बहस करके, मगर कुछ हासिल हुआ नहीं ना? तो फिर जिंदगी में एक मौका खामोशी को देकर भी देख लें। कई दफा ना सुख भूल जाते हैं, दुख नहीं भूलते। किसी कमरे से आप डर गए हो ना किसी वक्त, तो आप दोबारा जब भी उस कमरे में जाएं वो एक छोटा सा खौफ जरूर महसूस होता है। किसी बंदे ने तल्ख बात की हो ना, तो वो पूरी तरह बंदा उसको भुला नहीं सकता। कभी ना कभी वो बात दोबारा याद, वो बंदा सामने आए या वो मकाम ही सामने आए। वो सामने है फिर भी दिखाई नहीं देता, वो बोलता है फिर भी सुनाई नहीं देता। हर वक्त साथ साथ है जो, पर वो जुदा है। हर वक्त साथ साथ है जो, पर वो जुदा है। वही तो खुदा है। शाह बोले अपने आप को मुखातब करके, क्या कहते हैं? ओ वारस शाह, एक दिन असा भी टुर जाना कुंडे मार के अन हवेलियां दे। फिर नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब भी बोले तो क्या कहते हैं? कहते हैं जिनके जाने से जान जाती है, ओए हमने तो उनको भी जाते देखा। फिर मियाँ साहब क्या कहते हैं? कहते हैं दुनिया एक मुसाफिर खाना, कोई आवे कोई जावे, किस दी मजाल मुहम्मद बख्शा जड़ा इत्थे पक्के डेरे लावे।